नमस्कार। आसंता जून 4 तारिख पर्यंत ओडिशा रे जारी रहिबो कालबैशाखी वर्षा। उपकूल उत्तर एवं दक्षिण ओडिशा रे बिजुली घड़घड़ी सह हेबो वर्षा और ठंडा पवन। तेलंगाना एवं मध्यप्रदेश उपरे सृष्टि होइतिबा घूर्णिबलय प्रभाव जारी रहिछि एभली खरा और वर्षा। आज पई 20टी जिल्ला को कालबैशाखी सतर्कता जारी करा जैतिबा बेले जून 1 एवं 2 तारिख रे 8टी जिल्ला तथा 3 तारिख रे 6टी जिल्ला को जारी करा जायछि हळदिया सतर्क सूचना। सेपटे सक्रिय होउछि दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु। आरब सागर और पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर में जून 6 तारिख में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार रही संभावना। यह सब कारण विशेष ऊपर को उठब ना पारद। कालबैशाखी कमी कमी गला बेलू मौसुमी प्रभाव क्रमशः बढ़ी बढ़ी चलो। तेबे गुलुगुली उष्मता अस्तव्यस्त कर चलो आहरी 15 दिन पर्यंत। एबे आसवा केतोटी निहाती जानिबा संवाद को। ओडिशा राज्यर सरकारी कर्मचारी मानक पई अनुकंपा मूलक सहायता राशि रे करा जायछि वृद्धि। ए संपर्कित प्रस्ताव को अनुमोदन देइछन्ति मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। निष्पत्ति अनुसार दायित्व पालन समय कर्मचारी मानक मृत्यु घटिले दियाजिबो 10 लाख टंकार सहायता राशि, जहा पूर्वरु थिला 4 लाख टंका। सेहिपरि आघात जोगु स्थायी अक्षमता क्षेत्र में सहायता राशि परिमाण 2 लाख रु 5 लाख टंका को एवं आंशिक अक्षमता क्षेत्र में सहायता राशि परिमाण 1 लाख टंका रु 2 लाख टंका को करा जायछि वृद्धि। प्रकाश पाइला जुक्त 2 विज्ञान और वाणिज्य विभाग परीक्षा फल। भुवनेश्वर उच्च माध्यमिक शिक्षा परिषद कार्यालय में आनुष्ठानिक भाव परीक्षा फल घोषणा करिसेंति गणशिक्षा मंत्री सुदाम मारांडी। चलित वर्ष विज्ञान रे पास हार 84.93% रहितबा बेले वाणिज्य रे पास हार रहिछि 81.12%। छात्रंक तुलना रे छात्रींक पास हार रहिछि अधिक। नयागढ़ में सर्वाधिक पास हार 96.41% रहितबा बेले गजपति रे सर्वनिम्न हार रहिछि 61.55%। अन्यपटे जून 8 रे प्रकाश पाइब कला और धंदामूलक शिक्षा फलाफल। मुख्यमंत्री शिक्षक परिधान योजना रे एणिकी नवम और 10म श्रेणी छात्र छात्री को मागणा दियाजिबो यूनिफॉर्म बा समान पोशाक। समस्त सरकारी एवं अनुदान प्राप्त विद्यालयर छात्र छात्री सामिल हेबे योजना रे। एने सूचना दैछन्ति स्कूल और गणशिक्षा मंत्री सुदाम मारांडी। पूर्वर प्रथम रु 8म श्रेणी छात्र छात्री को मागणा यूनिफॉर्म प्रदान करा जाउथिबा बेले एथुरु वंचित हेउथिले नवम और 10म श्रेणी पिला। मणिपुर रे शांति फेराई आनिबाको गृहमंत्री अमित शाहଙ୍କର उद्यम। 4 दिनिया मणिपुर गस्तरे थिबा अमित शाह लगातार करुछन्ति उच्चस्तरीय बैठक। राज्य रे किपरि शांति फेरिबो से नै आश्वासन दे गृहमंत्री कहिसन्ति जे मणिपुर रे शांति भंग करुथिबा कोनोसी प्रकार कार्यकलाप को कराजिबो नाही बर्दाश्त। जो माने दंगा उस्काउथबा भली काम करुछन्ति सेमानक विरोध रे दृढ़ कार्यानुष्ठान पई सुरक्षा अधिकारी को निर्देश दैछन्ति शाह। सेपटे मणिपुर हिंसा रे प्राण हराइथिबा परिवार को केंद्र और राज्य सरकारक तरफरु 10 लाख टंका सहायता प्रदान एवं मृतकंक परिवार जणे लेखाएं सदस्यों को चाकरी देबाकू करा जायछि घोषणा। To make essential items available to the public like rice, LPG cylinder, petrol. Petrol will be available round the clock to the public, so that there are no lines. There will be no limit on filling of petrol or diesel. There will be enough stock, so that the Honourable Home Minister is instructed. And fourthly, lastly, the most important being compensation to the victims, particularly the deceased, will be rupees 10 lakhs, 5 lakhs state share, 5 lakhs the central share. And second, and very important, one job will be given to the family of the deceased, of the expired people. सरकार को 5 दिनर मोहलत देले कुस्ती योद्धा। चाषी नेता नरेश टिकायतंकर हस्तक्षेप पर मेडाल विसर्जन कार्य 5 दिन पर ओहरी आसिछन्ति रेसलर। 5 दिन मध्य सरकार कौनसी कार्यानुष्ठान ननेले पूर्वरु करा जायथिबा घोषणा अनुसार विसर्जन करा मेडाल। सेपटे कुस्ती योद्धा प्रति करा जाउथिबा व्यवहार नहीं असंतोष प्रकाश करिछि अंतर्जातीय कुस्ती महासंघ। यासह चेतावनी दे कहिछि जे जदि 45 दिन मध्य निर्वाचन करा न जाए ताहले भारतीय कुस्ती महासंघ को विधिवत भाव में करा जाय पारे विदा। 10 दिनिया अमेरिका गस्तरे अछंती राहुल गांधी। सान फ्रांसिस्को, वाशिंगटन डीसी और न्यूयॉर्क सहर में विभिन्न कार्यक्रम में सामिल हेबा सह लोकों को संबोधन करिबार रहिछि कार्यक्रम।
सान फ्रांसिस्को रे प्रवासी भारतीयों को संबोधन बेले केंद्र सरकार को निशान कर राहुल कहते जे यह विशाल दुनिया रे कौनसी व्यक्ति केबे कहि परिबो नहीं जे समस्तक विषय रे सब जानिछि किंतु भारत में एमती किछि व्यक्ति को से भली रोग धरिछि जे माने भाबुछंती से माने सब किछि जानिछंती तांको सामना रे भगवान मध्य होइजिबे भ्रमित से आउरी मध्य कहिछंती जे भारत रे एबे राजनैतिक ढंगरे काम करिबा बड़ कष्टकर व्यापार केंद्र सरकारक आक्रोशमूलक मनोवृत्ति और विरोधी को डराइबा पई केंद्रीय एजेंसीर दुरुपयोग समस्त को करुछि विव्रत कन्याकुमारी काश्मीर जाए भारत जोड़ यात्रा समय पड़ी अनेक प्रभाव घृणा बजार रे एबे प्रेमर दुकान खोलिछि बोली कहिसंती राहुल गांधी उगांडा रे समलिंगी संपर्क उपरे लागिला प्रतिबंधक राष्ट्रपति वेभेरी मुसेभेनी एलजीबीटीक्यू विरोधी आईन को दैछंती मंजूरी एई आईन अमान्य कले मृत्युदंड रे कराजिबो दंडित एने राष्ट्रपति कार्यालय पक्षर घोषणा नियम अनुसार समलिंगी संपर्क को प्रोत्साहित करने 20 वर्ष दंडर व्यवस्था बेले समलिंगी संपर्क रखा चेष्टा करुवा व्यक्ति को 10 वर्ष पर्यंत दिज्व कारागार दंड गत मार्च रे हेग स्थित अंतर्जातीय अपराध अदालत रूसिया राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन विरोध में जारी करथिले गिरफ परवाना जहाँकि अद्यावधि रही बलवत्तर तेणु पुतिन आईसीसी जो कौन सदस्य राष्ट्र को गले हेबे गिरफ सेपटे आसंता अगस्ट 22-23 अनुष्ठित हेब ब्राजिल रूसिया चाइना भारत और दक्षिण आफ्रिका सम्मिलनी ए राष्ट्रगोष्ठीर अध्यक्षता करुथिबा दक्षिण आफ्रिका सरकार उक्त सम्मिलनी रे जोगदेबा पई पुतिन को करिसेंती निमंत्रण एतिसह तांको प्रदान करिसेंती कूटनैतिक सुरक्षा अर्थात पुतिन और तांको प्रतिनिधि माने ब्रिक्स रे शामिल हेबाकू केपटाउन को गले गिरफ करा जिवो नाही बोली सूचना दैछंती दक्षिण आफ्रिकार अंतर्जातीय संपर्क और सहयोग मंत्री नलेदी पांडोर निहाती जानिबो संवाद आज एतिकी नमस्कार।